ये अनप्लग T5 सिस्टम है। इसके अंदर AHD कैमरा सपोर्ट करता है विद DSP एंड DVR रिकॉर्डिंग के साथ है। ठीक है, ये HD स्ट्रीमिंग है। अगर आपको इसके अंदर नॉर्मल आफ्टर मार्केट कैमरा चलाना है, मीन्स CCD कैमरा चलाना है, तो छोटी सी सेटिंग करनी पड़ेगी। पहले हम कार सेटिंग में जाएंगे। कार सेटिंग में जनरल सेटिंग है, सिस्टम सेटिंग है। सिस्टम सेटिंग के अंदर फैक्ट्री सेटिंग में जाएंगे। फैक्ट्री सेटिंग के अंदर 1617 पासवर्ड डालेंगे, कंफर्म कर देंगे। उसके बाद एक डबल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आता है, इसको हम ऑफ़ कर देंगे। ठीक है, ये ऑन होगा, इसको ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद बैक कार सेटिंग में जाएंगे। बैक कार सेटिंग में हमारा 7 रियर कैमरा, देखिए सेकंड लास्ट ऑप्शन रियर कैमरा 720 पिक्सल पे सिलेक्ट है। अब हम इसको नॉर्मल CCD NTSC पे कर देंगे। ठीक है, उसके बाद हम सिस्टम को सेव कर देंगे।